हेलो दोस्तों। जी दोस्तों, सर्दी बहुत बढ़ गई है, सिर्फ जुकाम आ रहा है। चलो इसके रिगार्डिंग एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बता देता हूँ। पता है आपको, जब हम छींकते हैं तो अराउंड 10 माइल्स पर आवर की रफ्तार से ये छींक जाती है। इसीलिए कहा जाता है मास्क लगा के रखें, क्योंकि ये हवा में पार्टिकल्स बहुत दूर तक जा सकते हैं। इस तरह के अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मेरे वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।